हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं जॉन तुंडल, आप देख रहे हैं टेक्निकल गेम वर्ल्ड। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी लेकर हाजिर हो आप लोगों के लिए ढेर सारा साउंड इफेक्ट जो कि टोटल कॉपीराइट फ्री है। ठीक है, इससे आपका कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम कुछ नहीं आएगा। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। ओके, तो दोस्तों चलिए वीडियो को बिना देर के स्टार्ट करते हैं। एंड दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहता हूँ, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है एंड आपके पास वीडियो पहुँचता रहेगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वैसे आपको करना क्या है, सिंपली आपको चलाना होगा प्ले स्टोर में। ठीक है, प्ले स्टोर में ऑन हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना होगा पिक्सावे नाम का एक ऐप आता है दोस्तों, इसको आपको सर्च करना है। ठीक है, तो ये आ गया दोस्तों। तो ये देखिए ऑलरेडी मेरे फ़ोन में डाउनलोड है, तो आपको सिंपली पहले डाउनलोड कर लेना होगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपको चलाना होगा सिंपली अपने पिक्सावे वाले ऐप पर। ठीक है, तो चलिए मैं पहले ऐप को ओपन कर लेता हूँ। तो ऐप को ओपन हो जाने के बाद दोस्तों, तो देखिए दोस्तों ऐप मेरा ओपन हो गया। ठीक है, इस तरह से इंटरफेस आपको देखने में आएगा ओपन होने के बाद। तो देखिए पहले आपको यहाँ पे इसका लाइसेंस चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिंपली लिखा हुआ है, देखिए स्टार्टिंग फ्री इमेज एंड रॉयल्टी फ्री स्टॉक। ठीक है, मतलब आप यहाँ से कोई भी इमेज लीजिए, चाहे कोई भी साउंड इफेक्ट लीजिए, टोटली कॉपीराइट फ्री है। ठीक है, तो इसके लिए आपको कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको आ जाना होगा। यहाँ पे सिंपली जो इमेज वाला एक ऑप्शन लिखा हुआ है, ये यहाँ पे साइड में क्या हुआ है इमेज के बगल में। ठीक है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए नीचे में दिख रहा होगा साउंड इफेक्ट, इस पर आपको एक बार टैप करना होगा। ठीक है, अभी ये साउंड इफेक्ट वाले सेक्शन पे आ गया है। ठीक है, अभी आपको यहाँ पे करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है सस्पेंस टाइप का आपको साउंड इफेक्ट चाहिए, तो आपको यहाँ पे ऐसा लिख के सर्च कर लेना होगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ढेर सारा सस्पेंस टाइप का साउंड इफेक्ट आ गया है। ठीक है, जो कि टोटल कॉपीराइट फ्री है। आप बिंदास यहाँ से डाउनलोड कीजिए एंड अपने वीडियो पे अपलोड कीजिए, कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक क्लेम कुछ नहीं आएगा, या 100% गारंटी है। ठीक है, तो उसके बाद दोस्तों आप चाहे तो यहाँ पे फिर से सर्च कर सकते हो। फिर से आपको यहाँ पे करना होगा साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन को चूज़ करना होगा। देन आपको यहाँ पे फिर से यहाँ पे सर्च कर लेना होगा फ़नी। ठीक है, ऐसा फ़नी लिख के आपको फिर से यहाँ पे टैप कर देना होगा। देन आपको यहाँ पे सर्च मारना होगा। तो देखिए दोस्तों ऑलरेडी आ गया है, यहाँ पे ढेर सारा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आप चाहे यहाँ पे कितने भी यूज़ कर लीजिए, कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज का वीडियो इतने। वीडियो अगर अच्छा लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक या चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा हर वीडियो आपका रिस्पॉन्स है, मुझे भी मोटिवेशन मिलते रहे। ओके, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पर। ठीक है, अगला कोई नया टॉपिक के ऊपर।